आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल न्यूज 18 उत्तर प्रदेश। फतेहपुर सीकरी तहसील के रावली के ब्लॉक अकोला के अंतर्गत चैकोरा माइनर नहर 2 दिन पहले मूसलाधार भारी के चलते टूट गई थी, जिससे दर्जनों गांवों के खेतों में भारी जलभराव हो गया था। किसानों की सारी फसल बर्बाद हो गई, जिसकी जानकारी किसानों ने सलेमाबाद ग्राम प्रधान राजवीर सिंह चाहर को दी। ये रोड जो है वो नाले का रूप ले चुका है। गाँव को बहुत गाँव जो है लोग वो कहीं आ नहीं जा पा रहे हैं, बीमार डरे हुए हैं। कब से ये समस्या? ये समस्या 3-4 साल से है। 3-4 साल हो गई। पिछले सांसद जी थे चौधरी बाबूलाल जी, उनसे भी समस्या अवगत कराया गया, फिर कोई समस्या का निदान नहीं हुआ। वर्तमान सांसद जी हैं, उनसे भी कई बार मिले हैं हम, कोई समस्या का निदान नहीं हुआ है। शासन प्रशासन द्वारा कुछ आपको कोई चेकिंग नहीं की गई। कई बार एसडीएम साहब को ज्ञापन दे चुके हैं। युवा समाज कल्याण एसोसिएशन हम लोगों ने बना रखी है, कई बार ज्ञापन हम लोग दे चुके हैं उनको, कोई दूरी बना रखी है। हमारे गांव में का तो बिल्कुल बंदी हो चुका है। अन्य जो गांव हैं तो उधर से आ रहे हैं, कोई करावली से आ रहा है, कोई मीडिया पर होकर आ रहा है। हमारा गांव का तो उधर भी से बंद है, इधर से बंद है बिल्कुल। नहर का आप देख रहे हैं, आप नहर का रूप ले सकते हैं। राजकुमार चार जी के भी पास गए, उन्होंने 2 दिन का टाइम दिया कि 2 दिन में हम आपके पास में गिट्टी डलवा देंगे इसमें। उन्होंने भी आज करीब 25 दिन हो गए। 25 दिन से भी कोई यहाँ पे देखने वाले के लिए बिल्कुल नहीं आया। एक भी सांसद नहीं आया, ना कोई विधायक आया, कोई भी नहीं आया। बहुत सारी समस्याएं, करीब छाती पानी चलता है। सुबह गाड़ी जाती है, इसी में डूब जाती है। 2-3 लोगों के हाथ भी टूट चुके हैं यहाँ पे, फिर भी कोई मदद नहीं। अब वो लड़के आए नहीं। एक लेडीज है, उसका भी हाथ टूटा हुआ है, एक मार साहब है, उनका भी हाथ टूटा हुआ है। इतनी गंभीर समस्या है कि आगे जाके गाड़ी बंद हो जाती है। गांव के लड़के हैं, फेस करने के लिए कोई जगह नहीं है। सेना की भर्ती चलती रहती है, इसका कोई भी निवारण नहीं हो पा रहा है यहाँ। और हम ऐसे सांसदों से ज्यादा परेशान है, तंग आ चुके हैं इनके पास जा ठीक है, लेकिन इनके कानों पर जू नहीं चल ठीक है। हम 11 बजे आ रहे हैं, कोई रास्ता है नहीं। उधर से रास्ता है वो भी खराब है, इधर से रास्ता है वो भी खराब है। मेरा रास्ता यही है, आगे का बाजार बढ़ता है हमारा, कोई जा नहीं पाता। दूध वालों की टंकी गिर जाती है। आम जनता सारी लोग परेशान है। रात को अगर कोई गर्भवती महिला को ले जाना है तो कोई सुविधा ही नहीं यहाँ के लिए। भैया दूरी बना रखो। बहुत सारी गंभीर समस्या है। गर्भवती महिलाएं बेचारी एम्बुलेंस आती है, पानी देख के वापस हो जाती है। रास्ता नहीं है तुम्हारे गाँव के लिए, कहाँ हो गया है।